need attachments. Giuro di questo non lo so.
بس دیگه. Ridam.
Awesome. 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 हेलो नंबर 4, तुम्हारे पास कोइन हो तो कोइन तो दो। मुझे M24 खरीदनी है। ओके डन। कोइन से दो। नंबर 4 Let's कोइन go. से दो। ये सही है। कोइन से दो। पैसे दो पैसे। नंबर 4 पैसे दो। हेलो पैसे हो तो दो मुझे। उधार दे दो यार। ना दो यार। सरकारी जो थाक मना करो ना के ना Marked a करो वो ये location. कर रही भाई तारक भाई Let's go. तारक भाई ना ओ याद आ गया सरको हाय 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 तेरे हौसले तूफान और दुनिया कराम है। वाले देख आरपी कितनी है देख। हां आरपी कितनी सही हो गई भाई बत्ती से। नंबर 4 कोइन दे दे। ठीक करिए 97 3000 रुपए कर ले भाई बत्ती से पक्का 97 चाहिए कि 4 कोइन। उन्होंने थोड़ी देर पहले 50 की आई। अरे नूब है तू यार। आए ओए अरे यार का ओए इधर खाली 3000 की बेची को पूरा बात आ रही कोई मेरे बराबर है 3000 की तेरी बेची थी मैं यार ये बात वैसे चीज़ें क्लियर है ना। हां ये तीन ओ यार एक उसरानी को बड़ा मटेरियल मिला था एक टायर मिल गए बड़ा मटेरियल एक बड़ा मटेरियल मिल रहा है हां ते रानी हां और छोड़ो दे पानी क्यों क्या चाहता है ठीक है जी अच्छा बदल रास्ता में जाएगा हां रास्ता लगे सादा है ना तू कहीं नहीं अच्छी दो बिवान का क्या गिफ्ट आ गया। अच्छा मैं गया अरे हेलो मैं गया मैं अपनी गांव जाते मेरे पास नूब आ गया अभी तक नूब आ गया मैं ही कॉल में कार लगी हो पुरानी से पूरे वो मटेरियल दुआ दे दिया अरे थोड़े खा कॉल नूब आ गया वाह हुन M4 का कर दूं चलो फकीर तो लग गई है ना अपग्रेड गन ही है ए ये M4 भैया के वालों ने मटेरियल हुआ लो तो क्रेयर होने बनवा क्या हां बड़ा मटेरियल आ गया जान तू चेक कर हम पति ये तो मेरे को मिला इधर तो अपग्रेड ठीक है और देखो मैं दो सात दे रो माइक दो सात दे नीले वे तो डा करो निकल तो मिल गया सही मिल गया मेहरबानी
एक मिनट हाँ क्रेट ओपनिंग ब्लॉक करी सूट मिल गया ये इनाम चेक कर दिया हमने ओहो एक बेची आ गई देख ना थार पे खुला ऐसे गिरा आरती और ठीक है इनाम देगा ये कहते हैं 2 दिन बाद नहीं था पूरी सोच अरे इतना आ गया बोल रही मैं Marked a location. Marked a location. Enemies ahead. और क्या हो मेरा कौन से पास या आसरानिया पर कच्चे दिन तेरा वो भी मस्त लची बता लगे मेहरबानी सावला बस खास है कि मैं अगले जुमेरात मेरे कितनी पैसे दे दे वाद है मेहरबानी लागे खाती लागे Awesome.
जो चार ठीक है बे खावे वाले खाली चीज़ मैं ले गड्डी सिस्टम कर दे तेरे को याद करनिया टेंशन ना कर तेरे को जहाँ दिखती ना अपना है यार Marked a location. तब मैं क्रेट ओपनिंग करेगा बेटा ऐसे मतलब पूरी तो उस समय कितने पैसे खटवाओ अकाउंट है फिर करूंगी लेकिन ले वेट आगे रन उठ गई बाकी मैं क्वा रहे हैं हां ये उड़ा भी ना रोज बात काम है देखा इसलिए कभी ना उड़ा भी ना हां और भी नहीं देख खड़ा हां क्या और की नल क्या है एक मिनट तेरे को और के टीवी पे फूट खुलते हैं तारिक भाई आईडी वाला पल्ली रे के दिया क्या मैं आईडी वाला तारिक बोलते यार अरे गेम क्यों किधर है ये इधर तेरे नंबर लिखो जो तो सकवा आ जाए खेल के इकट्ठे करेंगे ठीक है हां मती मैं के पबजी जा क्यों अल्लाह दा बंदा रोल पास से नहीं पे रोल पास ला हैं हां पाकिस्तानी तो पाकिस्तान इंडिया बाहर ए सवाल अपना गेम खेलने वाले नंबर लिख दे थटो ही अंदर से कौन मेरे नंबर और मेरे बुला बड़ी खुशी देख रही हाँ मादी तारिक भाई तू वन्या पे ना तारिक भाई वाला मोबाइल ते यो तारिक भाई वाला मोबाइल ते सटवैया ना तारिक भाई नंबर का है यार चावल ते मोबाइल ते सटवैया ना उन तो गेम क्या ना कहते मेरे मोबाइल गाल करना तो गाल था इधर मोबाइल से हटवा दे थे ना यू तू कहता थोड़े मैं तो कह क्यों इधर वाल तू इधर वीडियो से फिर देख एक दिन वाला आवाज जो तेरे मोबाइल से नेट था और का देख मुझे तेरे ताले घाट तेरे ताले घाट ताले फ्लैश डोंट 16040 वो बच्चे ये भी है काट ताले घाट We're the best. कहते थे तेरे बस की दिल नादान खाली रोल बाजे लगता है ना मॉल में तेरे आप रख लो